السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة والأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 50 ہے 50 اور 49 کی جو 49 آیت نمبر کی ہماری تھوڑی سی تفسیر باقی تھی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنے معجزات کا ذکر فرمایا اس کے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنی قوم کے سامنے اپنے آپ کو پیش کیا اور اپنی فضلتیں بیان کی کہ میں کون ہوں تو آپ نے بیان فرمایا میں پرندہ مٹی کا بناتا ہوں اس میں پھونک مارتا ہوں تو وہ زندہ ہو جاتا ہے پرندہ ریئل پرندہ بن جاتا ہے میں اندھوں کو روشنی دے دیتا ہوں آنکھیں دے دیتا ہوں اور اسی طرح مادرزاد کوڑیوں کو شفا دیتا ہوں آگے ایک اور اپنی فضلت اور اپنا ایک اور معجزہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم بیان فرماتے ہیں کہ اچھا اور ایک یہ کہ میں مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کر دیتا ہوں اور اس پر میں نے ساری باتیں جو بھی تھیں واقعات وغیرہ وہ ساری باتیں گزشتہ تفسیر میں بیان کی تھی ہماری اس آیت کی جو آخری بات رہ گئی تھی ایک آخری معجزہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ اور میں تمہیں خبر دیتا ہوں وَأُنَبِّئُكُمْ نبا سے بنا خبر دینا عظیم الشان خبر دینا میں تمہیں عظیم الشان خبریں دیتا ہوں اور یہ عظیم الشان خبر اس اعتبار سے کہ یہ غیب کی خبر کوئی نہیں جانتا یہ بات وہ کیا میں تمہیں خبر دیتا ہوں کس بات کی بما تأکلون جو تم کھاتے ہو جو تم کھاتے ہو میں تمہیں بتا دیتا ہوں تم نے آج یہ کھایا تم نے یہ کھایا تم نے یہ کھایا تم نے یہ کھایا وما تدخرون فی بیوتکم اور جو تم اپنے گھروں میں جمع کر کے رکھتے ہو کھا کر جو جمع کر دیا میں تمہیں وہ بھی بتاتا ہوں کہ تم نے اپنی اولادوں کے لیے کیا سنبھال کر رکھ لیا ہے تم نے اپنے لیے کیا بچا کر رکھا ہوا ہے کیا کھایا کیا بچایا کیا رکھا میں سب خبریں دے دیتا ہوں تو یہ غیب کی خبر ہے اس لیے کہ بند کوٹھڑیوں میں کیا ہوتا ہے کیا چیزیں ہیں وہ کوئی نہیں جانتا کہیں سے گزریں اور مست زوردار خوشبو آ رہی ہو تو بندہ پہچان لے ہاں آج بریانی پک رہی ہے لگتا ہے یا یہ کہ آج کھچڑا بن رہا ہے ایسا یعنی کچھ چیزوں کی خوشبو آ رہی ہو تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ آج اس کے گھر یہ بن رہا ہے پائے بن رہے ہیں یا گوشت بن رہا ہے پتہ چل جاتا لیکن یہ کہ اگر خوشبو نہ آ رہی ہو جب پک رہا تب خوشبو آئی اس کے بعد پک کر رکھا ہوا ہے آپ نوکری سے 8 بجے آئے نا تو گلی سے گزر رہے ہیں تو ہر گھر میں کیا پکا ہے آپ کو نہیں پتہ تب نہیں پتہ 8-9 بجے آپ کے آئے ہیں کھانا بن کر سب کے یہاں تیار ہو کر رکھا ہے تو پھر نہیں پتا کہ کس کے یہاں کیا بنا ہے تو عیسیٰ علیہ السلام گزرنے ازرنے کی بات نہیں تم آؤ یہاں بیٹھو میں بتاتا ہوں تمہارے گھروں میں کیا پکا ہوا ہے اچھا اتنا نہیں کہ کیا کھایا تم نے وہ نہیں بلکہ کھا کر کیا جمع کیا وہ بھی میں بتا دوں پتہ یہ چلا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے نگاہوں میں ان کے رزق کا ان کے کھانے پینے کا ذرہ ذرہ موجود تھا اچھا یہ کہ صرف کھانا پینا ہی جانتے تھے اور کچھ نہیں جانتے تھے اور جس بندے سے کھانا نہ چھپاؤ اسے گھر کے دوسرے حالات کیسے چھپیں گے جب کھانا پتہ ہے کہ بھائی کھانا کیا کھایا جمع کیا کیا تو بھائی گھر میں اور بھی کیا رکھا ہے چھپا چھپا کے وہ بھی تو پتہ ہی ہوگا ظاہر سی بات لیکن یہ کہ آدمی جو ہے نا وہ کھانے کی یعنی کہ زیادہ خواہش رکھتا ہے اور کھانا پینا ایک عام نارمل چیز ہے جو دن میں 2-3 بار ہوتی ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے وہ اس چیز کا ذکر فرمایا کہ جو تم کھاتے ہو جو جمع کرتے ہو وہ میں بتاتا ہوں مطلب یہ ہے کہ اب کھانا وہ بھی بتا دیں گے جو جمع کیا ہے چاہے وہ کھانا ہو چاہے وہ روپیہ پیسہ ہو سونا چاندی ہو زیورات ہو جو کچھ بھی ہے سارا حال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بتا تو یہ علم غیب ہے یہ غیب کی یعنی بات ہے اچھا اب یہ اس سے ایک بات پتہ چلتی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ جتنے بھی معجزات اللہ حضرت عیسیٰ نے بیان کیے کہ میں ایسا کرتا ہوں میں ایسا کرتا ہوں میں ایسا کرتا ہوں میں یہ بات کرتا ہوں تو اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کو کچھ چیزوں کا اختیار دے دیتا ہے ایسا نہیں ہے کہ جب مردہ زندہ کرنا ہوا تو دعا کہ اللہ زندہ کر دے اللہ نے چاہا تو کیا نہیں چاہا تو نہیں کیا ایسا نہیں ہے
बल्कि हज़रत मूसा से कहते करो मारते ठोकर कुम बिज़्निल्लाह खड़ा हो जाता, मारी ठोकर कुम बिज़्निल्लाह खड़ा हो तो अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो गया। ठीक है, अब यानी कि आया एक अंधा आया कि मैं अंधा हूँ, और मैंने गुज़िश्ता तफ़सीर में बताया था ईसा के पास 50,000 बीमार आते थे, मरीज़ आते थे, हर एक को आप शिफा देते, बस फूंक मार दी शिफा हो गई, दम किया तो शिफा हो गई, या आपने हाथ फेर दिया शिफा हो गई। तो अब ये कि अंधा आया कि भाई मैं नाबीना हूँ मुझे रोशनी चाहिए, तो हज़रत ईसा दो रकात नमाज़ पढ़े, फिर दुआ अल्लाह है ना तू ऐसा है करीम है रहीम है रहमान रहीम है अल्लाह तू इसको बिनाई अता फरमा, ऐसा सब ऐसा सब नहीं है ना, नाबीना आया हाथ फेरा अच्छा चल आगे बढ़, दूसरा आया हाथ फेरा अच्छा चल आगे बढ़, हर एक यानी कहने की बात यह कि जब जो चाहे कर सकते हैं उसके लिए, यानी कि ये नहीं है कि नहीं अभी अल्लाह से मुझे पूछना पड़ेगा, अब पहले तो दुआ करनी पड़ेगी अल्लाह इजाज़त दे कि हाँ मैं अच्छा कर दूंगा तो फिर मैं अच्छा कर सकता हूँ वरना तो नहीं कर, ऐसा सब नहीं है। पता ये चला कि अल्लाह ने इख्तियार दे दिया है, जब तुम हाथ लगाओगे मैं दे दूंगा शिफा, हालांकि शिफा देना काम अल्लाह का है, शिफा देने का काम अल्लाह का, इन आँखों को अच्छा करना यानी कि अंधे को अच्छा कर देना, कोढ़ी को अच्छा कर देना, या बीमारों को अच्छा कर देना, मुर्दे को ज़िंदा करना, ये सारे काम हैं अल्लाह के, सारे काम अल्लाह के। लेकिन अल्लाह ने अपने एक महबूब बंदे ईसा को इख्तियार दिया, ऐसा जिसमें तू हाथ लगाएगा मैं अच्छा कर दूंगा, जिस पर तू हाथ लगाएगा मैं अच्छा कर दूंगा, तो ये सारे काम हैं तो अल्लाह के, है ना। और ये यानी कि कोढ़ की बीमारी या अंधापन, ये है वबा, ये है बला, मुसीबत परेशानी, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दाफ़िउल बला वल वबा कह सकते हैं, दाफ़िउल अमराज कह सकते हैं, हालाँकि ये सिफत तो अल्लाह की है, सारी बलाएं मुसीबतें परेशानियां बीमारियां अल्लाह दूर करता है, लेकिन हज़रत ईसा भी हैं दाफ़िउल बला दाफ़िउल वबा, हज़रत ईसा को कहने में भी कोई हर्ज नहीं। तो इससे ये यानी कि पता चलता है अल्लाह इख्तियार देता है, और उसके लिए यानी कि कोई वक्त फिक्स नहीं कि इस टाइम पर करना बाद में नहीं, बाद में नहीं, ऐसा नहीं है, अल्लाह ने पूरी ज़िंदगी का इख्तियार दिया है, ईसा जब तुम हाथ फेरोगे उससे शिफा होगी। तो अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को फुल पावर फुल अथॉरिटी है, जब चाहेंगे जो चाहेंगे कर लेंगे, है ना। ये तो आपने चार मुर्दों को ज़िंदा किया, मैंने गुज़िश्ता तफ़सीर में चारों का जिक्र किया, चार को ज़िंदा किया, बस वो चार की ज़रूरत थी तो चार को ज़िंदा किया, उसमें से तीन तो वो थे कि जिन्होंने आगे की ज़िंदगी गुजारी, हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बहुत से मकामात पर फरमाया बंदा एक बार मर गया ना दोबारा उठ नहीं सकता, दोबारा ज़िंदा नहीं हो सकता, ये अल्लाह की आदत ही नहीं कि एक बार बंदा मरे तो उसको दोबारा ज़िंदा दे यानी ज़िंदगी दे दे ज़िंदा कर दे, ये अल्लाह की आदत नहीं। एक बार बंदा मर गया मरकर फिर तमन्ना भी करता ना, एक शहीद है जो तमन्ना करता है अल्लाह मुझे वापस भेज ताकि मैं तेरी राह में वापस गर्दन कटा सकूं, उसको भी इजाज़त नहीं वापस रिटर्न होने की। इसी तरह से है ना एक गुनहगार बंदा है ना जिसने अमले सालेह नहीं किए वो तमन्ना करता है अल्लाह थोड़ी सी मोहलत दे दे वापस भेज मैं थोड़ी नेकियां करके आ जाऊँ, अल्लाह फरमाएगा बात ख़त्म मुद्दत ख़त्म बात ख़त्म अब वापस कोई नहीं जा सकता। इससे एक बात ही पता चलती है कि जितने भी ढोंगी होते हैं है ना हज़रत इमाम हुसैन की सवारी आती है गौसे आज़म की सवारी आती है सब ढोंग है किसी की सवारी आई नहीं, सवारी का क्या मतलब उनकी रूह इसके ऊपर आती है, इसका मतलब सवारी का मतलब ये हुआ कि उनकी रूह इसके अंदर आती है। ये हुलूल का अकीदा ये कुफार व मुशरिकीन का है कि उसकी रूह इसके अंदर उसकी रूह उसके अंदर, रूह रिटर्न होती नहीं, रूह गई तो गई अब उसको वापस आने का इख्तियार ये रूह के हाथ में नहीं है कि जब चाहे तब आ जाए किसी के अंदर भी घुस जाए, वो जिन्नातों का काम है। कभी कभी ऐसा होता है कि बंदा यानी कि इस तरह की बात करे और बंदा कहे कि यार किसी के अंदर यानी आ गया, वो कहता कि मैं फ़लाँ हूँ, जो मर गया था फांसी लगा कर मर गया था उसका नाम लेकर वो कहता कि मैं फ़लाँ हूँ है ना मैंने ऐसा किया, या किसी का मर्डर हो गया तो फिर यानी कि वो अब दूसरे के अंदर से आवाज़ आती है कि मैं फ़लाँ हूँ फ़लाँ ने मुझे मर्डर किया, पता नहीं था किसी को कि किसने किया, वो आके बोलता है कि फ़लाँ ने किया है मैं ऐसा करता था वैसा करता था, लोग समझते हो इसके अंदर उसकी रूह आ गई, रूह आ ही नहीं सकती है वो जिन्नात है शरीर जिन्नात जो शरारतें कर रहा है आपके ईमान को मुतज़लज़ल करना चाहता है। अल्लाह ने कुरान में वादा फरमा लिया, अल्लाह फरमाता है हो ही नहीं सकता रिटर्न हो ही नहीं सकती रूह किसी की, जो चाहता उसकी नहीं होती, जो नहीं चाहेगा उसकी कैसे हो जाएगी, जो चाहता उसकी नहीं होती, मैं करता ही नहीं हूँ ये मेरी आदत ही नहीं है वापस करने की। तो सवाल पैदा तो हज़रत ईसा कैसे ले आए वापस, हज़रत ईसा ने वापस कैसे ले आई है ना। तो कहते हैं कि वैसे तो आदत इलाहिया ये है कि रूह वापस नहीं होती, कोई वापस ज़िंदा नहीं हो सकता, लेकिन अल्लाह अपने महबूब बंदों के लिए चाहे तो कर सकता है,
ये उससे अलग है, ये मखसूस है, ये ख़ास है, ये यानी मखसूस लोग, ये ख़ास है। ईसा तुम करोगे तो कर दूंगा, कोई और करेगा तो नहीं करूंगा। कोई और चाहे कि वो ज़िंदा हो जाए, नहीं हो सकता, लेकिन ऐसा तुम चाहोगे तो कर दूंगा। तो हज़रत ईसा को ये पावर दिया, तुम ठोकर मारो कुम बिस्मिल्लाह कहकर रूह मैं लौटाऊँगा। अच्छा फिर वापस आगे ज़िंदगी नहीं हो सकती, लेकिन अब एक मरतबा ज़िंदगी एक मुद्दत थी, अल्लाह ने फरमा कि जो मुद्दत है वो ख़त्म हुई, उसके बाद ख़त्म, बात ख़त्म। लेकिन अल्लाह फरमाता है ऐ महबूब ऐ ईसा तुम अगर चाहोगे, है ना, तुम चाहोगे तो मैं उसको और ज़्यादा उम्र दे दूँगा। सवाल पैदा होता है ये उम्र बढ़ सकती है? भाई अल्लाह ने तकदीरें भी कुछ मुअल्लक होती है, कुछ मुबरम होती है, मुबरम ऐसी होती जो हट ही नहीं सकती, यानी टल ही नहीं सकती, जो है वो है, बात ख़त्म। और कुछ मुअल्लक होती है कि अगर वो ऐसा करेगा तो ऐसा हो जाएगा, अगर वो यानी बीमार है और या ये कि मौत सकरात चल रही है, और अगर ये हो कि भाई फना शख्स आकर इस पर दम करेगा तो अच्छा हो जाएगा, तो आकर दम करे अच्छा हो सकता है, या उसने ये मन्नत मानी तो अच्छा हो जाएगा, या फला काम किया तो अच्छा हो जाएगा, तो हो सकता है, है ना। बीमार एक बंदा कैंसर हो गया और यानी कि डॉक्टर ने इनकार कर दिया, भाई हो ही नहीं, यानी अब ये बस इसके पास महीना है, उसने कोई ऐसा अमल किया कि जिसकी वजह से अल्लाह ने बीमारी से अच्छा कर दिया, शिफा दे दी, तो ये मुमकिन है। एक यानी कि औरत है बगैर हार्ट के जी रही है, है ना, और डॉक्टर्स ने पहले ही से कह दिया था कि अब इसकी ज़िंदगी कुछ भी नहीं है, ना थोड़े बहुत दिन हैं, बात ख़त्म। लेकिन उसके बाद उसकी औलादें हुई, उसकी औलादों की औलादें हुई, आज वो उन पोतों पोतियों को भी खेल लगा रही है, अभी भी ज़िंदा है ना, बड़ौदा में है, तो मसला नहीं, वो ज़िंदा है, चल रही है, डॉक्टर ने मना कर दिया था लेकिन गाड़ी चल रही है अभी भी, है ना। तो कहने की बात यह कि ये तो अल्लाह के हाथ में, बहरहाल कहने की बात यह कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम अगर चाहें या अल्लाह के महबूब बंदे, ये सिर्फ हज़रत ईसा के साथ ख़ास नहीं, और भी हैं कि जिन्होंने यानी कि मुर्दों को ज़िंदा किया, तो अल्लाह अच्छा उन्होंने आगे की ज़िंदगी गुजारी, आगे की उम्र, तो ये भी अल्लाह ने उनके लिए ख़ास किया, और कोई नहीं कर सकता, ये तुम्हारे लिए इसीलिए मौजज़ा है, ये इसीलिए मौजज़ा है, अगर ऐसा ना होता तो मौजज़ा भी नहीं होता, अगर ऐसा ना होता तो मौजज़ा भी नहीं होता। कादियानियों ने इनकार किया, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के मानने वाले पाकिस्तान में आजकल बहुत से, उन कादियानों ने इन सारे मौजज़ात का इनकार किया। वो तो ये कहते हैं कि ईसा मसीह यानी मसीह जो आने वाले हैं वो ग़ुलाम अहमद कादियानी हैं। पहले उन्होंने कहा कि ये इमाम मेहदी हैं, पहले तो वली थे पहले वली था बंदा, है ना, अपने यानी कि पीर का खलीफा बना, फिर वली बना, फिर उसके बाद इमाम मेहदी बना कि जिसका इंतज़ार किया जा रहा है, इमाम मेहदी वो यही है। फिर उसके बाद थोड़ी और तरक्की हुई, क्या ईसा मसीह जो आने वाले हैं, मसीह मौऊद, वो यही है। फिर थोड़ा और बढ़ा, कहते नबी जूँ, है ना, मेरे पास तो स्वीटी स्वीटी फरिश्ते आते हैं और अल्लाह ताला सूरह यानी कि आयतें नाजिल फरमाता है, आई लव यू ए गुलाम अहमद, है ना, और तो यानी इस तरह की यानी सारी हवाई और वगैरह इंग्लिश में आने लगी उस पर वही। अच्छा फिर ये कि उन्होंने सारे मौजज़ात का इनकार किया, तो उन्होंने ये कहा कि यहाँ मुर्दे ज़िंदा करना से मुराद ये है कि दिलों को ज़िंदा करना, दिलों को ज़िंदा करना, यानी दिल को नई ज़िंदगी दे देना, वो जाहिल था उसको इल्म दे दिया, है ना, वो हिदायत की राह पर नहीं था सिरात मुस्तकीम पर, तो उसे सिरात मुस्तकीम पर ला दिया, ये हैं दिलों को ज़िंदा करना, ये मुराद है। तो अगर ये मुराद हो, जैसा कि कादियानी कहते हैं कि अगर ये मुराद है तो फिर ये काम तो हम उलमा भी करते हैं, और भी लोगों ने किया, है ना, औलिया भी करते हैं, उलमा भी करते हैं, बल्कि आम लोग भी करते हैं, कई लोगों को नई ज़िंदगी दे देते हैं ना, मुबल्लिगीन को देखिए, वो यानी कि बिल्कुल बदमाश एक नंबर का डॉन आदमी था, उसको इमामा पहनाकर नमाजी बना दिया, उसकी सारी डॉनगिरी निकाल दी, है ना। तो मुबल्लिगीन ये काम कर, जो आलिम भी नहीं है, सिर्फ मुबल्लिग हैं, थोड़ा सा इल्म हासिल किया, मुबल्लिग है, उन्होंने उसकी डॉनगिरी निकाल कर उसको नमाजी बना दिया, नेक बना दिया, वो दावतें देता हो गया, चले नमाज पढ़ने चले, पहले वो ड्रग्स बेचता था, हाँ भाई चाहिए ड्रग्स, चाहिए ड्रग्स चाहिए, और अब वो कह रहा है भाई नमाज पढ़ने चलो, नमाज पढ़ने चलो। तो ये काम तो यानी कोई भी कर सकता है, तो अगर ये ही बात होती तो हज़रत ईसा ही की क्या खासियत थी, ये तो हर कोई कर सकता है, ये हज़रत ईसा की खसूसियत नहीं, और ये हज़रत ईसा का मौजज़ा नहीं होता, और ये ख़ास हज़रत ईसा के लिए जिक्र नहीं होता, सारे नबियों के लिए जिक्र होता कि सारे नबी ऐसे थे जो मुर्दों को ज़िंदा करते थे, लेकिन ऐसा नहीं है। दूसरी बात यह कि अल्लाह ने कुरान में और भी ये सिर्फ हज़रत ईसा के साथ, इनको दुश्मनी सिर्फ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ, इसलिए हज़रत ईसा के मौजज़ात का इनकार किया, लेकिन कुरान ने इनका रद्द पहले ही किया हुआ है, है ना। कुरान में और भी ऐसे बहुत से वाक़ियात हैं जहाँ अल्लाह ने बयान फरमाए कि अल्लाह ने हज़रत इब्राहिम के लिए चार परिंदों का जो कीमा करके पहाड़ों पर रख दिया, तो अल्लाह ने हज़रत इब्राहिम के लिए वो चार परिंदों को दोबारा ज़िंदा कर दिया, हज़रत इब्राहिम के बुलाने पर, अच्छा अल्लाह ने नहीं कहा कि मैं करता हूँ ज़िंदा, अल्लाह ने फरमाया इब्राहिम तू पुकार,
तू बुला वो दौड़ते आएंगे, तू बुला वो दौड़ते आएंगे। इसलिए कि मैं जिंदा करूंगा तो मेरी कुदरत होगी, लेकिन तू बुलाए और आ जाए तो तेरा मौजेजा होगा, तेरा मौजेजा। तो हज़रत इब्राहिम ने जो है ना वो कचुम्बर किया, चार परिंदों का बिल्कुल कीमा कर दिया और चार पहाड़ियों पर रख दिया, एक थोड़ा सा गोश्त उधर, थोड़ा इधर, थोड़ा इधर, और चारों मिक्स है। और फिर बुलाया कि ए फला आ जाए, फला आ जाए, फला आ जाए, फला। चार परिंदे थे, चारों के नाम लेकर पुकारा, तो ये गोश्त इधर से उड़कर, इधर से उड़कर, उधर से उड़कर, उधर से उड़कर मिलकर जॉइंट हुआ है, हड्डियों पर चढ़ा है, और उसके बाद पर निकले, पूरी चमड़ी आई और फिर उड़ता हुआ आ गया हज़रत इब्राहिम के पास, है ना। तो कहने की बात यह कि अल्लाह ने वो चार परिंदों का जिक्र किया कुरान में कि उनको जिंदा किया, तो ये भी ये दिलों की जिंदगी थी कि सही में जिंदा हुए थे, है ना। हाँ, दूसरी बात यह कि हते उज़ैर अलैहिस्सलाम का अल्लाह ने कुरान में जिक्र किया, अल्लाह फरमाता फअमातहु अल्लाहु मिअत आमिन, अल्लाह ने उज़ैर को 100 साल के लिए मौत दे दी, सुम्मा बअसहु फिर जिंदा किया, सुम्मा बअसहु फिर जिंदा किया, पर हते उज़ैर को 100 साल तक के लिए मौत दे दी गई थी, फिर उठे हैं। अच्छा, उम्र वहीं पर रुकी हुई है, हज़रत ईसा की भी उम्र रुकी हुई है 40, यानी जितनी उम्र में यहाँ से चले गए आसमान में, वो जिक्र आगे चलकर आएगा तो वहीं पर हम तफसील से करेंगे, लेकिन एक बात याद आई तो मैं बता दूँ, उनकी उम्र भी रुकी हुई है, उन पर उम्र रुक गई। अब वापस जब वो आएंगे ना दुनिया में, वहाँ से फिर उम्र आगे स्टार्ट होगी, आगे शुरू होगी, यानी 40 में मिसाल के तौर पर गए हैं तो जब दुनिया में आएंगे तो 40 ही के होंगे, और फिर 41, 42, 43 आगे बढ़ेगी उम्र, है ना। और 40 साल दुनिया में रहेंगे, और 40 साल दुनिया में रहकर मेरे ख्याल से, यानी कि 40 साल में तो नहीं गए होंगे, थोड़ी और कम उम्र में गए होंगे, तो 60-65 के करीब होकर आपका इंतकाल होगा और आपकी वफ़ात होगी, तो फिर आपको रोज़े रसूल में दफनाया जाएगा, ठीक है। बहरहाल, तो कहने की बात यह कि हते अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत उज़ैर का जिक्र फरमा के 100 साल मौत दे दी, उसके बाद अच्छा उनके गधे को भी, सिर्फ उज़ैर को नहीं, उनके गधे को भी मौत दे दी, और फिर दोनों को ज़िंदा किया, गधे को भी ज़िंदा किया, हज़रत उज़ैर को भी ज़िंदा किया। तो अब सवाल ये पैदा होता है, अगर मौत आई थी, तो वापस ज़िंदा क्यों है, और अगर मौत नहीं आई थी तो दी क्यों। भाई यही तो मौजेज़ा था हज़रत उज़ैर का, यही मौजेज़ा था। तो इसी तरह से अल्लाह तबारक तआला ने हज़रत हिज़्कील अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से फरमा कि जब उनका एक बस्ती से गुज़र हुआ तो उन्होंने देखा कि ये यानी कि हड्डियाँ पड़ी हुई है एक मैदान में, 70-80 हज़ार लोगों की यानी कि लाशें पड़ी, यानी हड्डियाँ पड़ी हुई है 70-80 हज़ार लोगों की। वो वाक़ा भी मैंने एक तफसीर में बयान किया, अगर आप लोगों को याद हो कि पहले यानी कि ताउन की प्लेग की बीमारी आई एक बस्ती में, तो सारे मालदार लोग जो हैं वो प्लायन हो गए, शहर छोड़कर भाग गए बाहर, और ये गरीब के जो गरीब थे वो बेचारे रह गए कि अपने कहाँ जाना, चलो यहीं रहते हैं, ज़िंदगी होगी तो बच जाएंगे, सब मर गए। यानी कि अक्सर का इंतकाल हुआ, बहुत थोड़े से बच गए, थोड़े से बचे, बाकी सबका इंतकाल हो गया ताउन की प्लेग की बीमारी में। फिर बीमारी ख़त्म हो गई तो वो लोग वापस आ गए अपनी बस्ती में रहने लगे। फिर एक साल फिर ताउन की बीमारी आई, प्लेग की बीमारी, तो अब मालदार भी भागे और गरीब भी भागे, सब भागे कि भाई बचेगा वही जो भाग जाएगा, तो सब भाग गए, जाकर एक जंगल में सारे जमा हुए थे, वहीं पर अल्लाह ने उन पर अजाब नाजिल किया, सब मर गए, सब मर गए, 70-80 हज़ार लोग एक साथ मर गए, है ना। अब उसके बाद तो फिर उनसे उनकी लाशें सड़ने लगी तो बदबू आने लगी, तो फिर किसी ने देखा गाँव बस्ती वालों ने, तो उन्होंने बड़ी बड़ी दीवारें खड़ी कर दी चारों तरफ। अब हिज़्कील अलैहिस्सलाम वहाँ से गुजरे, उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा यार इतने सारे लोग एक साथ हलाक हो गए, ख़त्म हो गए। उन्होंने दुआ किया अल्लाह, ये कई सालों बाद की बात, यानी कई 100 साल के बाद की बात, उन्होंने दुआ अल्लाह तू जो अपनी रहमत नाजिल फरमाई ने दोबारा ज़िंदगी अता फरमा। अल्लाह ने उस 70-80 हज़ार को एक साथ उठा दिया है, ये हज़रत हिज़्कील अलैहिस्सलाम का मौजज़ा, और ये भी कई 100 साल बाद। तो फिर असहाबे कहफ़ को 300 साल बाद मौत के बाद ज़िंदगी अता फरमाई, है ना। ये इन्होंने फिर यानी ये 70-80 हज़ार जो ज़िंदा हुए, फिर इन्होंने ज़िंदगी गुजारी, फिर मौत हुई, है ना। इसी तरह से हते मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कुछ लोग गए कोहे तूर के पास, उन्होंने कहा ना ए मूसा लन नूमिन लका हत्ता नरा अल्लाह जहरतन, ए मूसा हम तो अल्लाह को ऐसे आँखों से देखें ना तो ईमान लाए, बाकी तो हम ईमान नहीं लाएंगे। फ़अख़ज़त हुमुस सा'इक़ा, तो उन्हें यानी उन पर बिजली गिरी, बिजली आई और गिरी, सब जलकर राख, सब मर गए, सब ख़त्म, है ना। 70 लोग थे, सब ख़त्म हो गए। हज़रत मूसा ने दुआ किया अल्लाह माफ़ कर दे इनको, दोबारा ज़िंदगी अता फरमा। अल्लाह फरमाता सुम्मा बअसना हूँ सुम्मा बअसना कुम, फिर हमने तुम्हें ज़िंदा किया, दोबारा वापस ज़िंदा कर दिया। तो ये ख़ास लोगों के साथ होता है,
आम कानून नहीं है, आम कानून ये नहीं है, लेकिन आम कानून से हट कर ख़ास लोगों के लिए कुछ ख़ास रियायतें होती हैं और ये ख़ास लोग हैं जिनके लिए कानून बदल जाते हैं, ये कानून जो है वो चेंज होते हैं। हम ये इतनी ज़ोरदार बारिश हो रही है, बिजली होती है और बारिश होती है ना, एक बात मुझे और याद आई तो मैं बता दूँ, बात पर बात याद यानी आती जा रही है तो मैं थोड़ा बता ही दूँ, अब फिर आगे की आते इंशाल्लाह फिर आइंदा होगी। एक दिन जो है यानी कि बादल बिल्कुल घिर गए, अंधेरा छा गया, बिजलियाँ हो रही थी, बादल गरज रहे थे, तो सारे अहले मदीना खुश, बारिश आएगी बारिश आएगी, खेती वाली यानी लोग थे अनसार तो खुश हो गए कि अब बारिश आएगी, सरकार यानी कि रंजीदा हैं, आपके चेहरे पर गम है तो परेशान है सरकार। तो हज़रत आयशा सिद्दीका ने अर्ज़ किया, रसूलल्लाह यानी कि बादल आए हैं, बिजलियाँ हो रही हैं, तो लोग खुश हैं, हम भी खुश हैं, आप खुश नहीं हैं। सरकार ने फरमाया मैं इसलिए यानी कि परेशान हूँ, मुझे नहीं पता कि ये जो बादल आए हैं इनमें बारिश है या अजाब है, इनमें बारिश है या आग है, मुझे नहीं पता ये इसमें से क्या बरसेगा। जैसे कि इससे पहले भी एक कौम के साथ, बनू इसराइल के एक कौम के साथ ऐसा हुआ कि जब बादल का टुकड़ा, कौम आद या समूद थी शायद, कौम आद थी, वो बादल का टुकड़ा जब आया इन पर तो ये सब खुश, क्या बारिश आने वाली, यानी कि सूखा पड़ा हुआ था, वो बादल का टुकड़ा आया, ये सब खुश होकर उस बादल के नीचे आ गए और सब खुश है कि अभी बारिश आएगी, अभी बारिश आएगी, अचानक आग बरसी, सब के सब हलाक हो गए। तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मुझे नहीं पता कि इसमें से आग बरसेगी या बारिश बरसेगी। तो ये जो है अब इस पर कुछ एक सवाल ये होता है, देखा सरकार ने कहा ना कि मुझे नहीं पता, सरकार ने कहा ना कि मुझे नहीं पता, तुम क्या कहते रहते हो कि इल्म गैब, इल्म गैब, इल्म गैब, गैब के लिए, हाँ सरकार को नहीं पता, सरकार ने खुद कहा मुझे नहीं पता। भाई ये तालीम उम्मत के लिए था, ये उम्मत की तालीम के लिए था कि जब ऐसे हालात हों तो अल्लाह का खौफ दिल में पैदा करना चाहिए, है ना, हमें अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए, है ना। अल्लाह के रसूल को बहुत सी चीज़ें पता होती हैं ना, तब भी है ना ऐसी, अरे खुद अल्लाह को बहुत सी चीज़ें पता है फिर भी अल्लाह पूछता है, फिर भी अल्लाह पूछता है ना। तो जहाँ जहाँ भी अच्छा, फिर दूसरा है कि हम अहले सुन्नत जमात का तो अकीदा ये है ना, हम ये कहते ही नहीं कि सरकार को पहले से सारी चीज़ें पता थी, ये हम नहीं कहते, अल्लाह ने बताई और थोड़ा थोड़ा करके इल्म, इल्म गैब अता फरमाया, इल्म भी दिया, इल्म शरीयत भी दिया, इल्म तरीकत भी दिया, इल्म रूहानियत, इल्म यानी कि हर तरह का इल्म दिया, इल्म गैब भी अता फरमाया, और इसी को अल्लाह ने कुरान में बयान भी फरमाया कि वअल्लमा मा लम तकुन तअलम, ए महबूब आप जो कुछ नहीं जानते थे हमने आपको सिखा दिया, है ना। दूसरी जगह फरमाया कि आलिमुल गैबी ला यतलियु अहदन अला ग़ैबिही इल्ला मन इर्तदा मिन रसूल, अल्लाह आलिमुल ग़ैब है, वो अपने ग़ैब पर किसी को इत्तला नहीं देता, किसी को अपना ग़ैब नहीं बताता सिवाय अपने पसंदीदा रसूलों के, सिवाय अपने पसंदीदा रसूलों के उनको बताता है। तो अल्लाह, ये अल्लाह के बताने ही से ये यानी कि कोई नहीं कह सकता कि रसूल ने खुद से जान लिया, ये तो किसी का अकीदा नहीं, लेकिन अल्लाह अता फरमाता है और रसूल को पता होता है। तो बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ये गैब की खबरें यानी कि सरकार ने बहुत सी गैब की खबरें दी और सरकार के बहुत से मौजज़ात हैं। बहरहाल बात यह है कि यहाँ पर जो है हज़रत हिज़्कील अलैहिस्सलाम हो या हज़रत इब्राहिम हो या जितने भी उनके लिए मुर्दे ज़िंदा हुए, तो इसी तरह से यानी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए भी मुर्दा ज़िंदा हुए हैं और ये आपका मौजज़ा, ये दिलों की ज़िंदगी विंदगी वाला मसला नहीं, वो तो फिर बहुत से पाए जाते हैं भाई, यानी कि मोटिवेशन जो स्पीकर्स होते हैं ना मोटिव करते हैं, तो वो ऐसे लोग भी, एक बंदा बड़ा मशहूर है मुनव्वर ज़मा, है ना, हैदराबाद में उसकी एक लैब है जहाँ वो मोटिवेशन यानी करता है लोगों को, और उसके यहाँ बहुत से यानी डॉक्टर, इंजीनियर्स, स्टूडेंट्स और बहुत से लोग आते हैं, तो वो यानी कि एक एक महीने के 50,000 रुपया फ़ीस लेता है और सारे लोग वहीं पर रहते हैं, खाना पीना सब वहीं। तो कहने की बात है कि वो भी जब मोटिवेशन करता है ना लोगों को, तो हाल ये होता है कि लोगों की आँखों से आंसू बह रहे होते हैं, लोगों की ज़िंदगी चेंज हो जाती, बदल जाती है। तो कहने की बात यह है कि लोग, आम लोग भी दिलों की ज़िंदगी बदल डालते हैं, लोगों को दिल बदलते हैं, तो फिर ये कोई मौजज़ा नहीं है। ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का वो मौजज़ा था कि आप वाकई यानी कि ज़िंदा करते थे मुर्दों को। बहरहाल तो ये कि मैं तुम्हें जो कुछ खाते हो, जो तुम्हारे घरों में जमा कर, तो वो मैं जानता हूँ, इन नफी दाल कर आयत लकुम इन कुंतुम मुमिनीन, और बेशक इसमें तुम्हारे लिए निशानी है अगर तुम ईमान रखते हो, इसमें तुम्हारे लिए निशानी है, जितने मौजज़ात मैंने बयान किए इनमें तुम्हारे लिए निशानी है अगर तुम ईमान रखते हो। तो मैं एक और बात बता रहा था, वो ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कि सरकार को बहुत सी चीज़ें पता होती है और आपने यानी कि उसका इजहार नहीं किया, अल्लाह तबारक व तआला को बहुत सी चीज़ें पता होती, अल्लाह को पता था कि हज़रत मूसा के हाथ में क्या है, लेकिन फिर भी अल्लाह फरमाता, कुरान में है जिक्र कि अल्लाह ने फरमाया या मूसा
मा तिल का भी यमीनी का, ए मूसा ये तुम्हारे दाहिने हाथ में, सीधे हाथ में क्या है? वो दिख रहा था कि वो असा है, फिर भी अल्लाह ने फरमाया गया मूसा ये क्या है? तो हत मूसा कहते हैं अल्लाह ये मेरा आसा है, इससे मैं दरख्त के पत्ते झाड़ता हूँ, गिराता हूँ जानवरों को खिलाने के लिए, इससे मैं अपने जानवर हाँकता हूँ, इससे मैं टेक लगा कर चढ़ता भी हूँ उतरता भी हूँ, टेक लगाता हूँ, ये मेरे बड़े काम का है। अल्लाह को नहीं पता कि ऐसा है और इससे क्या काम किए जाते हैं, लेकिन अल्लाह ने फिर भी पूछा आते मूसा से। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें होती है। तो अब ऐसा यानी कि अब देखें मौजूदा ये कि जो लोगों के कंट्रोल में ना हो, अल्लाह के रसूल हम यानी कि इतनी यानी कि बारिश हो रही है, लोग कह रहे हैं यार अब तो बारिश ख़त्म होनी चाहिए, लेकिन कभी हम ये कर सके कि यार आज तो यानी फला प्रोग्राम था, आज तो बारिश नहीं होनी थी, ए बारिश आजू बाजू बरस हम पर मत बरस, ऐसा कोई करके तो दिखाए? लेकिन सरकार ने करके बताया। एक साहबी खड़े हुए अर्ज़ करते या रसूलल्लाह कहत साली है, बारिश का एक कतरा नहीं है, पानी की तंगी है, जानवर मर रहे हैं, रसूलल्लाह बारिश की दुआ कीजिए। जुमा का है दिन है, सरकार मिंबर पर है, क्या दुआ कीजिए? सरकार ने फरमाया अल्लाहुम्मा अंज़िल अलैना यानी अलैनल मा मिन अस्समा, अल्लाह तो आसमान से हमारे लिए अपनी रहमत नाजिल फरमा, यानी कि बारिश नाजिल फरमा। तो आपने दुआ की, बारिश बरसना शुरू हो गई, यानी अचानक बादल आ गए। कहते एक बादल का टुकड़ा नहीं था, लेकिन सरकार ने जैसे ही दुआ की बादल घिर घिर कर आए, पूरा मदीने में बादल ही बादल, और फिर इतनी बारिश। सरकार मिंबर से उतरे उससे पहले तो आपकी दाढ़ी मुबारक से पानी टपक रहा था, इसलिए कि वो छप्पर था तो पानी टपक रहा था, दाढ़ी मुबारक से पानी टपकने लगा, इतनी बारिश, वहाँ कीचड़ कीचड़, लोगों ने कीचड़ में नमाज अदा की, घर गए। अब लोग नमाज़ पढ़ते रहे, इतनी पूरा हफ्ता बारिश रुकी नहीं, होती रही, यहाँ तक यानी कि नदियाँ बहने लगी, वादियाँ बहने लगी, जंगलों में भी पानी भर गया है ना, और जानवर अब यानी कि समझो कि सब बहने लगे, पहले मर रहे थे अब बहने लगे। तो फिर दूसरा जुमा आया, तो फिर जैसे तैसे लोग आए वही कीचड़ में, और आने के बाद अब सरकार खुद का इरशाद फरमा रहे हैं, और वो एक या तो वही खड़े हुए या कोई दूसरा खड़ा हुआ, उसके रसूलल्लाह इतनी बारिश कि अब तो हो गई, यानी कि बस अब सब परेशान हो गए, सब बह रहा है ना, अब तो यानी कि जीना दुश्वार हो गया। तो या रसूलल्लाह अब दुआ कर दीजिए। सरकार ने अब दुआ नहीं किया अल्लाह बारिश रोक दे, नहीं, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अल्लाहुम्मा हवालीना हवालीना वला अलैना हवालीना वला अलैना, अल्लाह हमारे आजू बाजू बरसे हम पर न बरसे, अल्लाह हमारे आजू बाजू बरसे हम पर न बरसे, ऐसे सरकार हाथ घुमा रहे, मदीने से बादल छट गए। अब लोग देख रहे हैं जंगल में बारिश हो रही है, मदीने में बारिश नहीं है, जंगल में हो रही है, यानी आपको अगर नहाना है बारिश में तो उधर चले जाओ और फिर नहीं नहाना वापस इधर आ जाओ, तो उधर बारिश हो रही है और इधर बारिश नहीं हो रही है। तो ये सरकार का मौजज़ा है, ये कोई नहीं कर सकता। ऐसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम के भी ये सारे मौजज़ात थे। तो कहने की बात यह कि अल्लाह ने ये सारे मौजज़ात हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु तस्लीम को अता फरमाए ताकि लोगों को आप पर यकीन हो और आप पर लोग ईमान लाए। और ये ख़ास तौर पर यहूदी ऐसे थे कि जो आपका इनकार करते थे, आप पर ईमान नहीं लाते थे, तो आपने उनकी वाज़ो नसीहत के लिए और उन्हीं के लिए ये सारे यानी कि आपने जो है करके बताया, ये सारे मौजज़ात भी दिखाए। इसी तरह से वो जो है मिट्टी का परिंदा बनाकर जो फूंक मारते और ज़िंदा कर देते थे, उड़ाते थे, और मैंने बताया था चमगादड़ ज़्यादा तौर पर बनाए, तो उस पर भी यानी मिर्ज़ाइयों का एतराज़ है कि भाई ये इस तरह की यानी कि काम तो खालिक ही कर सकते, तो तख्लीक हुई, तो फिर हज़रत ईसा भी खालिक हैं, वो भी अल्लाह के साथ शरीक हैं पैदा करने में, हालांकि तख्लीक नहीं है, तख्लीक अलग चीज़ है। हज़रत ईसा का काम था सिर्फ सूरत बनाकर फूंक मारना। अच्छा, आपकी फूंक मारने से एक मसला ये भी पता चला कि फूंक मारकर दम करके बीमारों को अच्छा किया जा सकता है ना। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो पैदा कैसे हुए? हज़रत जिब्राइल की फूंक से। मैंने आपको बताया था हज़रत जिब्राइल आए हैं हज़रत मरियम के पास और आपके ऐसा बस दम कर दिया, हज़रत मरियम को दम किया तो आपके यानी हमल ठहर गया और हज़रत ईसा पैदा हुए। तो आपकी यानी हज़रत जिब्राइल की फूंक से पैदा हुए, हज़रत जिब्राइल की फूंक में, और फूंक तो बड़ी चीज़ है, हज़रत जिब्राइल के घोड़े का पैर जहाँ गिर जाता था उसमें भी ज़िंदगी पैदा हो जाती थी, उसमें भी कि जहाँ घोड़े का पैर पड़ता वहाँ से घास उगाती थी। और वही मिट्टी लेकर सामरी जादूगर ने सोने का जो बछड़ा बनाया था उस बछड़े में वो मिट्टी डाली थी, उसने देख लिया, वो बैठा हुआ था, हाँ, तो जिब्राइल घोड़े पर जा रहे थे, जहाँ वो पैर पड़ते घोड़े के वहाँ घास उग रही है। तो सामरी को आइडिया आया, ये घास कुछ ख़ास है, ये घोड़े वाला कोई ख़ास है, ये कमाल की चीज़ है। उसने वो मिट्टी उठाकर संभाल कर रख ली, फिर सोने का बछड़ा बनाया। उस वक्त जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम
कोहे तूर पर गए हुए थे तौरेत लेने के लिए, तो बछड़ा बनाया सोने का और उसके बाद फिर उसके अंदर वो मिट्टी डाली तो वो बछड़ा बोलने लग गया, उसमें भी जिंदगी आ गई, वो बोलने लग गया। तो तभी से ये बछड़े की इबादत शुरू हुई है, ये स्टार्टिंग है बछड़े की इबादत की। तो तब से यानी कि गाय की इबादत ये शुरू हुई। और जब यानी कहते मूसा अलैहिस्सलाम आए तो फिर बहरहाल वो सारी बातें हैं अलग है, वो सारा यानी टॉपिक पहले पहले पारे में गुजर चुका है। तो कहने की बात है कि हते मूसा हते जिब्राइल का के घोड़े का पैर जहाँ पड़े उसमें ज़िंदगी, तो हते जिब्राइल की फूंक में भी सांस में भी जो है ज़िंदगी, और उसी से हते ईसा पैदा हो तो हते ईसा अलैहिस्सलाम की सांस में और आपकी फूंक में भी ज़िंदगी। आप फूंक मारते तो वो मिट्टी का परिंदा मिट्टी की सूरज है वो उड़ने लगती, लेकिन ये तख्लीक नहीं है, है ना, ये तो हते ईसा का काम है सिर्फ सूरत बनाना मूरत बनाना और उसमें फूंक मारना, ज़िंदगी देना और पैदा करना ये अल्लाह का काम है, ये अल्लाह का काम है। तो बहरहाल एक जो बात एक कॉमन बात हमें पता चलती ना वो ये है कि सारे काम है तो अल्लाह के, है तो अल्लाह के, करने वाली ज़ात अल्लाह की, लेकिन अल्लाह के महबूब बंदों के ज़रिए से भी अल्लाह करवाता है। ए बंदे तू कर ना मैं कर दूंगा, तू बोलेगा मैं कर दूंगा, तू करेगा मैं कर दूंगा, तू किसी पर हाथ फेरेगा काम मैं कर दूंगा, तू दुआ करेगा काम मैं कर दूंगा। तो सारे काम करने वाले अल्लाह के हैं लेकिन अल्लाह के महबूब के बंदों महबूब बंदों के ज़रिए से होते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें अच्छी समझ देने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। ये आयत नंबर 49 थी सूरह आल इमरान की, इंशाअल्लाह 50 आइंदा।